अगर आपकी वॉशिंग मशीन में इस तरह की आवाज़ें आ रही हैं तो आपने सबसे पहले उसका गेयर बॉक्स है उसको चेक कर लेना। ये गेयर बॉक्स वॉशिंग मशीन की जो बैक साइड है उसके पीछे एक कवर लगा होगा, उसके पीछे होता है। सबसे पहले आप आवाज़ देखें। वॉशिंग मशीन प्रॉपर स्पिन भी नहीं करेगी या वॉश में कोई इशू करेगी, आवाज़ें आएंगी, या आप आवाज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप गुजरावाला की लोकेशन में अपना तसल्ली बख्श काम करवाना चाहते हैं तो इस नंबर पर ज़रूर रब्ता कीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।